बलूचानी माँ चुक्की बलूचानी, चुक्की बलूचानी माँ चुक्की बलूचानी, चुक्की बलूचानी माँ चुक्की बलूचानी। हाय दोस्तों, सबसे पहले अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन दबा के हमारे चैनल कंप्यूटर स्टूडियो को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि यहाँ मैं हर रोज़ नए वीडियोस कंप्यूटर के मुतालिक और टेक्नोलॉजी के मुताबिक लाता रहता हूँ। सबसे पहले मैं आज का टॉपिक बताना चाहता हूँ। आज का टॉपिक हमारा ये है कि अगर हम यूट्यूब क्रिएटर है और हम वीडियोज़ बनाते हैं तो उनमें जो साउंड होता है वो कॉपीराइट नहीं होना चाहिए। तो सबसे पहले मैं आज आप लोग को ये बताना चाहता हूँ कि ऐसे कैसे साउंड हम किसी जगह से डाउनलोड करें जहाँ पर हमें बिल्कुल भी फ्री मिल जाए और हमें कोई कॉपीराइट का चक्कर भी ना खाना पड़े। तो सबसे पहले आप आ जाइए गूगल पे, यहाँ पर लिखिए BN साउंड, यहाँ पर जो मैंने लिखा है, और एंटर का दबा दीजिए। जब आप एंटर दबाओगे तो ये साइट आ जाएगा, तो यहाँ पर क्लिक कर दीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे हैं साइट आ गया। तो सबसे पहले अभी यहाँ पर सब म्यूज़िक है, आप देख सकते हो यहाँ पर म्यूज़िक के टाइप है और यहाँ पर ये म्यूज़िक है। अब यहाँ से आप कुछ भी डाउनलोड कर सकते हो और कुछ भी आप यूट्यूब में लगा सकते हो, वहाँ पर आपका कोई भी कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं लगेगा। यहाँ से आप प्ले कर सकते हो, जो सुनना चाहते हैं फिर यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। लेकिन इसकी सिर्फ एक ही शर्त है, मतलब अगर आप यहाँ पे आप डाउनलोड करना चाहते हो और अपने वीडियोस पे लगाना चाहते हो तो आपको बस ये एक ही चीज़ करना पड़ेगा। वो ये है कि मतलब आप वहाँ पर आपको डिस्क्रिप्शन में ये वीडियो के अंदर ही लिखना पड़ेगा कि मैंने ये टोन या रिंग गाना इस वेबसाइट benz.com से जो लिया है। इसीलिए यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर लिखा है प्री क्रिएटिव कॉमन्स लाइसेंस, My music is licensed under Creative Commons license. You are free to use this music in your multimedia project, online, YouTube, website, animation, as long as you create for example music। ये देखो, बस यही आपको लिखना है, बस आपको फ्री मिल सकता है। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो दोस्तों पसंद आ गई होगी। अगर आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि यहाँ पर मैं हर रोज़ टेक्नोलॉजी की रिलेटेड वीडियोस लाता ही रहता हूँ। थैंक यू।